चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन बजरिया आपकी तरफ सबसे पहले पहुंच सके। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिए। और अगर आप हमारे ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कीजिए। Muhammad Abdullah WhatsApp number 032571335525. Thank you. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी लाइफ को कर रहे होंगे एंजॉय। तो आज हमने आपको इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। मैं कहता हूँ यार आप जाइए ना, बिल्कुल जाना नहीं है। ये बेसिक यूज़र के लिए है और एडवांस यूज़र को तो पता है। ये बेसिक यूज़र के लिए जो अभी मोबाइल यूज़ करना सीख रहे हैं और उनके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है कि आप अपना जो, मुझे पता है आप ये वाली साउंड से आप मुझे पता है आप इस साउंड से बहुत ही तंग आ गए होंगे। तो क्या आप चाहते हैं कि हमारा जो साउंड है वो चेंज हो? तो इसका जवाब है हाँ। तो चले फ्रेंड्स, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दिखाते हैं आपको कि आप कैसे अपना साउंड चेंज कर सकते हैं। तो साउंड चेंज करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो आपकी तरफ सबसे पहले पहुंच सके। और चले करते हैं वीडियो को। वीडियो बिल्कुल छोटी है, 6 मिनट और कुछ सेकंड की है। जो मैंने पहले की थी वो बहुत ही मुश्किल मैंने अपलोड की थी, पहली दफ़ा करनी थी, तो वो 15 मिनट कुछ सेकंड की थी। तो उम्मीद करता हूँ आपने वो ज़रूर देखी होगी। ऑडियो लैब का लास्ट पार्ट नंबर 8। और अभी सुबह मैंने अपलोड किया है, तो आज मैंने वीडियो की है और रात को मैं वही जो है ये रात को या सुबह अपलोड कर दूँगा। और बताना चाहूँगा आपको कि मैंने अपने YouTube चैनल का नेम चेंज कर दिया है। मेरे अब YouTube चैनल का नाम है अब्दुल्ला टेक विजन। क्या नाम है? अब्दुल्ला टेक विजन। तो मोहम्मद अब्दुल्ला वो इस ऑफिशियल बड़ी ऑडियो में मैंने उतार दी है और जो पहले ऑडियो पर लगी है वो लगी रहने दें। तो चले फ्रेंड्स, टाइम वेस्ट करते हुए अपना कीमती चलते हैं वीडियो की जानिब। और मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चले फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपका दोस्त मोहम्मद अब्दुल्ला। चले साउंड इफ़ेक्ट्स की सेटिंग को खोल लेते हैं और इसके लिए हमें कौन सी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने में पड़ेगी, एप्लीकेशन का नाम तो आगे जाके ही पता चलेगा। थैंक यू। और उस एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन जो है वो मैंने एंड पे बताया है कहाँ पे मैंने दिया है। ठीक है, ओके, थैंक यू, बाय बाय, देखते रहिए। चले करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मैं उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखें। तो चलिए मैं वीडियो को करते हैं स्टार्ट। मैं आपको दोस्त मोहम्मद अब्दुल्ला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सो फ्रेंड्स, आज भी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो ज़रूर देखिएगा। मुझे पता है इसमें ज़्यादा व्यूज़ आएंगे और प्लीज़ आप देखिए। और चले फ्रेंड्स, हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो कर लेते हैं हम अपने ओडेक्स को ऑन और देख लेते हैं। ओडेक्स, इसके मैं आपको एक दफ़ा स्पेलिंग बता दूं, क्योंकि आप प्ले स्टोर से तो करते हैं लेकिन आपके स्पेलिंग गलत होते हैं। मैं आपको स्पेलिंग बता देता हूँ। Controls. Links. Headings. Paragraphs. Odex.
Words. Characters. Capital M. E. E. Capital X. Messenger. Odex. E. D. U. Capital A. U. Uniform. ये आपने याद रखना है AU D. Delta. AUD E. EX X. AUD EX AUD Odex. AUDEX ODEX। ठीक है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, उधर आपसे सिंपली डाउनलोड कर ले लीजिएगा। तो हम इसको ओपन करते हैं। सिंपली इसे हम ओपन करने के बाद Odex. More options. Button. अब जो कह रहा है वेलकम टू ओडेक्स मोर ऑप्शन। देख लेते हैं, हम पहले बार से देख लेते हैं कौन सी चीज़ें हैं। Odex is audible access. It provides audible feedback for many events such as clicking, touching, swiping on the screen, opening/closing the windows and menus, scrolling, performing gestures, long pressing, etc. Different sounds are associated with every event out there. तो ये आपने सुना, ये कह रहा है कि आप टच साउंड के लिए है। उसके बाद जो है क्या उससे कहते हैं, ये सब आपने सुना। आगे देखते हैं। By choosing more options greater than Odex settings, you can launch the Odex settings screen, where you can listen and customize the sounds associated with every event. अब जो आप मोर ऑप्शन से भी इसकी सेटिंग कर सकते हैं और लॉन्चर एक्सेसिबिलिटी से भी कर सकते हैं। आगे देखते हैं। Launch accessibility settings to enable Odex button. लॉन्चर एक्सेसिबिलिटी अनेबल टू ओडेक्स। ठीक है, ये आप जिसे भी जा सकते हैं एक्सेसिबिलिटी में। हम जाएंगे तो इसे ऑन करेंगे। Off. Suspend Odex. Off. Switch. आप इधर से इसे वॉल्यूम अप डाउन से भी कर सकते हैं। Odex version 5.8.9. इसका वॉल्यूम बता रहा है 2 minutes 59 seconds 0. ये तो इसकी हम जाते हैं लॉन्चर एक्सेसिबिलिटी पर। Odex version off. Launch accessibility setting. Accessibility back button. चलते हैं हम अपने ओडेक्स में। Search downloaded accessibility Odex off. और जो इससे पहले जो है हम अगर आप अपना टॉकबैक का साउंड जो है वो बंद करना चाहें तो कर सकते हैं। मैं नहीं करूँगा। Odex back but use Odex off switch and list. इसे मान करता हूँ। Allow 3 minutes 37 seconds 0340 denied button window. Allow Odex to have full control of your device detected. 3 minutes 47 seconds 0348 0 denied but allow Odex use on setting Odex detect 3 minutes 50. ये हमारा देखें हो रहा है। ठीक है, अब हम अगर इसका इसे भी चेंज कर सकते हैं सेटिंग पर जाकर। ये सेटिंग से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मोर ऑप्शन से करूँगा। Odex off. Odex more options button. Pop-up window. Odex settings and list. ये है ओडेक्स सेटिंग। Odex volume settings. ओडेक्स वॉल्यूम सेटिंग। Join Odex data testing. ज्वाइन जैसे कर सकते हैं। Support. सपोर्ट। Odex help. ऐसा आप ओडेक्स की हेल्प ले सकते हैं। What's new in Odex? Visit Odex on Play Store. अब विजिट कर सकते हैं इनका। Contributors list. Reset Odex settings to factory default. अब इसकी जो मैं सेटिंग वो रीसेट कर सकते हैं। Detected. 4 minutes. Detect 4. Odex volume setting. Odex settings. Odex settings. Navigate up button out of list. आगे देखते हैं। Odex settings. Volume settings. Event settings. On. Use event settings. Set the events for Odex should respond. Button. एडवांस सेटिंग पर जाएंगे। Event setting. Event settings. Current sound scheme :Innovex. 5 minutes. तो फ्रेंड्स चलते हैं इसके अंदर। Navigate event current sound scheme :Innovex. Drop down list. Pop-up window. Checked Innovex and list. Voiceover. वॉइस ओवर। TalkBack. टॉकबैक। Classic TalkBack.
क्लासिक टॉकबैक, Shared. शेयर, Custom. कस्टम। Detected. Text and out of list. ये है तो मेरे से मुझे वॉइस ओवर बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं वॉइस ओवर को लगाता हूँ। TalkBack. Voiceover. Current sound on. Current sound scheme : voiceover. Pop-up window. Detect 6 minutes. Detected. Text and. तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगी, और चले मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक शेयर एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करें, और चले मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ। मैं आपको दोस्त मोहम्मद दिल आपसे लेता हूँ इजाज़त। बाय बाय।